ट्रिगर्ड इंसान को देख के लगता है शिनचैन को 6 फीट का शरीर दे दिया है। बस फर्क यह है शिनचैन को देख के सही में हंसी आती है। ट्रिगर्ड इंसान ना सिद्धू पाजी जैसा है, दोनों को बात समझ में आए ना आए हंस देते हैं। अच्छा, एक बिना गोलियों वाली गन और कैरी मिनाटी में क्या सिमिलैरिटी है बताओ? गेमिंग में दोनों का कोई काम नहीं है, तो एक गेमिंग शो में कैरी क्या कर रहा है? कैरी अगर मैं शिनचैन हूं और मैं हंसता रहता हूँ बात बात पे, तो तू छोड़ भाई, तेरी 5 ईयर ओल्ड ऑडियंस पड़ जाएगी मेरे पे। वैसे तो मेरी भी सेम ही ऑडियंस है।